और तभी दुकानदार घूमता है और देखता है कि सारा सामान रेत ही रेत हो गया। वो कमीना भी नाटक करने लगता है और तभी पैसे मांगने वाला आ जाता है। वो बोलता है, रुको भाई, पहले इस आफत से निपटूं मैं, फिर तुम्हारा पैसा देता हूँ मैं। और तभी ये मालिक को बताता है कि मैंने इसको आते हुए सुन लिया था कि अगर आज ये पैसे नहीं देगा तो इसके 2-4 फोन उठा लूंगा, तो मैंने सारे फोन धूल बना दिए। आखिर में क्या हुआ ये देखने से पहले अगर आप अपनी माँ से सच्चा प्यार करते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक जरूर करना। आपकी माँ की उम्र बहुत लंबी होगी। लास्ट में कांड हो जाता है।